अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब। सर कहाँ से आए हैं आप? मैं रावलपिंडी बैरी टाउन से आया हूँ। अच्छा। और ये आपकी जो सोशल मीडिया से हमें कांटेक्ट नंबर मिला था, तो ठीक है। हम कल और आज दूसरा दिन है, हमारी एक्सरसाइज या जो था ट्रीटमेंट वो आप अपनी सक्सेसफुल। मिसेस को लेकर आए ना? हाँ, मेरी तो मिसेस इनको प्रॉब्लम क्या थी, कब से थी, क्या क्या इश्यूज थे? वो इस तरह है जी कि ये इनको 8-10 साल से ना सर्वाइकल का पेन था, और फिर जो जो है ना स्पाइनल कॉर्ड के नीचे 2-3 मोरे थे, एक्सरे वगैरह हमने करवाए थे, तो वो उसकी ट्रीटमेंट लेते रहे हैं, ऑर्थोपेडिक से भी, दूसरे भी रूमेटोलॉजिस्ट से भी जाते रहे हैं। तो इंजेक्शन वगैरह भी लगाए, गर्दन में भी बड़ा दर्द होता था। फिर उसके बाद फाइनली उन्होंने कहा कि अब आप इसको थेरेपी करवाएं, वो भी 1-1 महीना करवाई, लेकिन वो वक्ती होते थे, फिर हफ्ते 10 दिन के बाद फिर हो जाती थी। और फिर हमने ये शुरू किया कि हम देखें कि कौन सा और बेहतर सोल्यूशन है। तो लकीली सोशल मीडिया से हमें ये इन्फॉर्मेशन मिली, और हम भी चाह रहे थे कि जो नज़दीक हो, क्योंकि दूर जाना, इस्लामाबाद भी ज़रा मुश्किल था, कुछ लोग थे, लेकिन हमने प्रेफरेंस किया कि ये बैरियर टाउन से नज़दीक है। और हम आपके पास आए, और आपने पहले एक चेकअप किया था, फिर आपने रेकमेंड किया था कि आपकी 6 सेशंस होंगे। जी जी। तो उसमें इंशाल्लाह आप रिलीफ फील करेंगे, क्योंकि ये ट्रीटमेंट हमें इसलिए अच्छा लगा कि इसमें कोई मेडिसिन नहीं थी, कोई इसमें होता है ना ऑपरेशन वगैरह, ये कटिंग शटिंग, ये वो इंजेक्शन वगैरह, इंजेक्शन लगाते हैं, तो वो कुछ भी नहीं था, क्योंकि इंजेक्शन से हम काफ़ी गुजर चुके हैं, और वो वक्ती तौर पे होता था। गोडे में भी, इसके घुटने में भी था, 2-3 दफ़ा उधर भी इंजेक्शन लगवाए, गर्दन में दर्द था, यहाँ पर भी ऑर्थोपेडिक जो थे हमारे बैरिया में, उनसे करवाया। लेकिन बड़ी परेशान थे। अब ये इसे दवाइयाँ खा खा कर इसके मैदे में बड़ी सख्त तकलीफ थी। मेरे ख्याल 2-3 साल से हम सुबह शाम रोटी खाते, पहले वो गोली के लेनी पड़ती थी। अच्छा। तो लकीली फिर आपके पास आए हैं, कल 4 सेशन हुए हैं। यहाँ पर बड़ा कंफर्टेबल था, लेकिन आपने बताया था कि रात जो होगी ना ज़रा दर्द होंगे, और वही हुआ। रात दर्दें थी, लेकिन आपने कहा था कि आप ब्रूफन ले लें, पैरासीटामोल ले लें, वो हमने रात को लिया, लेकिन पहला दिन बड़ा डिफ़िकल्ट था, इसके लिए भी बड़े पेन थे, सारी बॉडी वो जी जो वो नेचुरल प्रोसीजर है वो होता है। तो वो अल्हम्दुलिल्लाह आज फिर दूसरे 2 सेशन थे, उसमें आप आए हैं। उसमें इसका 2 मसले थे, एक इसका एक लेफ़्ट घुटना जो था ना वो बेंड नहीं होता था, बड़ी तकलीफ होती थी, तो उसमें 2 दफ़ा हम इंजेक्शन लगवा चुके थे। अब जो कहती मैं कुछ भी नहीं कराती, अब वो उससे चला नहीं जा रहा था, तो डॉक्टर साहब को वो भी बताया, वो इन्होंने फिर वो अपनी एक्सरसाइज या वो जो इनकी टेक्निक्स थी जी वो एडजस्टमेंट की इन्होंने। फिर एक इनकी जो लेफ़्ट शोल्डर था ना, लेफ़्ट शोल्डर में सुबह उठती थी ना तो बहुत सख्त पेन होता था, और जब तक इसको मालिश ना की जाए, कुछ थोड़ा बहुत ना किया जाए, तो ये बेड से नहीं उतरती थी। तो अल्लाह का शुक्र है, आज भी डॉक्टर साहब ने ये 2 एडजस्टमेंट जो की हैं, ये मुझे लगता है कि ये इसकी लाइफ में ना एक चेंज आएगी। बाकी जो आपने हमें दी है, डॉक्यूमेंटेशन दी है, सब वो प्रैक्टिसेस के लिए, जो एक्सरसाइजेस के लिए दी है, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि उसको मैक्सिमम करें। तो होपफुली, और मैं समझता हूँ कि लोगों को अब इसके ऊपर थोड़ा सा सोचना चाहिए। ये एक बड़ी अच्छी, एक तो मतलब कोई लंबा प्रोसेस नहीं है, 2 दिनों के अंदर आपका ट्रीटमेंट हो जाता है। फिर अब आप पर है कि आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे, जितनी केयर करेंगे, तो उतनी जल्दी। अभी 100 से कितना बेहतर फील कर रही हैं? अभी जो वाइफ बता रही है, वो कह रही थी कि 80% मैं रिलीफ फील कर रही हूँ, लेकिन आपने ये वो इन सेशन से पहले बता रही थी ना। हाँ। अब आपको कितना लग रहा है 100 में से? 90%। माशाल्लाह, ये 100% भी हो जाएगा कल तक। लेकिन ये बिल्कुल जेन्युइन में बात कर रहा हूँ डॉक्टर साहब, मैं आपके मुंह पर नहीं, लेकिन हकीकत यही है कि वो खुद भी, उसने रात को भी मुझे बताया था कि मैं कंफर्टेबल गोज, पहला दिन था ना, वो चीज़ें थोड़ी सी लाइफ में, लाइफस्टाइल चेंज है सारा। जी बिल्कुल ऐसे ही। फिर उसमें फूड के लिए भी उठना बैठना, जो हमने प्रिकॉशन लेनी है, वो भी ज़िंदगी में होते नहीं, हम लोग सिविलियन जो होते हैं ऐसे ही होते हैं। लेकिन इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, इंशाल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा, दुआ में याद रखें। हम तो, मैं तो, मुझे तो खुशी हुई है कि यार ये कम से कम वो इंजेक्शन, ऑपरेशन और गोलियां खा खा करना जी, साइड इफ़ेक्ट इतने ज़्यादा है कि अब कुछ समझ नहीं आती थी। तो लकीली हमें, थैंक यू सो मच सर, अल्लाह इनको सेहत दे, अल्लाह आपको भी सेहत दे, आमीन, और दुआ में याद रखें। बिल्कुल जी, आप जरूर में याद। और मुझे तीसरी बात जो चैरिटी आपकी, मुझे आप कॉन्सेप्ट डिस्कशन में पता चला,
वो मुझे बड़ी अच्छी लगी कि ज़रूरी नहीं होता कि हर बंदे ही आके अफोर्ड करे, अगर कोई अफोर्डेबल नहीं होता तो आप उसमें उसके लिए रिलीफ भी देते हैं। ये जो आपने किया ये बहुत अच्छा काम है। अल्लाह ताला आपके कारोबार में खैर बरकत करे, आपको सेहत दे। और तो दुआ करते हैं कि ये जो अवेयरनेस है ना जी, ये बड़ी ज़रूरी है लोगों के अंदर। जी बिल्कुल बिल्कुल ज़रूरी है। तो आप भी करें, हम भी लोगों से कहेंगे इंशाल्लाह कि ये चीज़ें बड़ी अच्छी हैं। जी ज़रूर। थैंक यू सो मच सर। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।